मौलाना रूम रहमत ला तला आप एक इकायत दर्ज फरमाते हैं कि एक घर में ना बाप और उसके चार बेटे रहते थे तो जो बड़े तीन थे ना वो दौलत के पुजारी थे उनको और दौलत से बड़ा प्यार था लेकिन जो सबसे छोटा था ना उसको दौलत से गर्ज कोई नहीं हमेशा बाप की खिदमत में लगा रहता तो एक दिन ऐसा हुआ कि वो चार भाई जो थे वो आपस में बैठे अब गुफ्तगू चल रही है जैसे हम भी हो सकते हैं किसी घर में इस तरह चलती हो कि आज एक हफ़्ता जो है ना तू अबिनू रख लें आज एक हफ्ता तू अबिनू रख लें अज एक हफ़्ता तू रख लें अज तू हफ़्ता कटा दे यार मेरे बच्चे बहुत ज़्यादा थे महंगाई बड़ी हो गए मेरे को गुजारा नहीं हूँ तो इस तरह कर तू ना आज एक हफ़्ता ना अम्मी अबे अपने को रख लें होता ना ऐसे कि यार चलो एक हफ़्ता तू रख ले एक हफ्ता तू रख ले एक हफ्ता तू रख ले यार मैं ये ये सोचता हूँ और काफ़ी दफ़ा मुझे इस चीज़ का जवाब ही नहीं मिलता कि एक बाप पूरे गले को पाल जाता है दस बच्चों को एक बाप पाल जाता है लेकिन दस बच्चों से एक बाप क्यों नहीं पकता क्यों कहता है कि कभी वो तो कभी वो कभी बाप ने तो नहीं ये कहा था कि बच्चे ज़्यादा हो गए तो वो नहीं पालेगा बल्कि बाप तो वो है कि जो बाज़ार से गुजरते हुए अपनी ख्वाहिशात का गला घोंट के बच्चों के लिए लेकर जाता है आप बाद में खाता है पहले अपने बच्चों के लिए लेकर जाता है और आज हालत ये पहुँची है कि दस बच्चे जो है एक माँ बाप को नहीं पा सकते कभी उसके पास भेज रहे हैं कभी उसके पास भेज रहे हैं कभी दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं कभी माँ बाप ओल्ड हाउस में जा रहे हैं, हैं जी तो वहाँ पर भी ऐसे था वो बड़े तीन जो थे वो कहने लगे कि अब्बा की हालत बहुत नाजुक है तो बाप को कौन संभालेगा अब जो सबसे छोटा था ना उसकी दिल की ख्वाहिश भी ये थी कि बाप को मैं संभालूँ तो वो बड़े तीन जो थे वो एक साइड पे हो गए छोटा जो था वो एक साइड पे हो गया अब बड़े तीन जो थे वो कहने लगे कि जी शर्त यह है कि जो बंदा बाप को संभालेगा ना जो बाप की खिदमत करेगा जो बाप को अपने पास रखेगा उसको माल दौलत नहीं मिलेगा और जिसने माल दौलत लेना है उसको बाप नहीं मिलेगा तो वो जो छोटा छोटा था ना वो कहने लगा कि सारी मालो दौलत तुम ले जाओ मुझे नहीं चाहिए बस बाप को मेरे हवाले कर दो मैं उसकी खिदमत करना चाहता हूँ मेरा दिल करता है कि मेरा बाप मेरे पास रहे तो वैसे ही हुआ बड़े तीन जो थे वो माल दौलत ले निकले छोटा छोटा जो था उसने सब कुछ छोड़ के माल दौलत को पीठ पीछे डाल के बाप को अपने पास रखा रात दिन खिदमत की जब भी खिदमत करता बाप थापी देता और दुआ देता कि बेटा जा तुझे सत्ते ही रब डाला तुझे वो मकाम दे के दुनिया रश्क करे तुझे हर वक्त ये दुआ देता गुरबत के दिन थे गुरबत के वो वक़्त था बड़ी मुश्किल से बाप को पाला आखिर क्या हुआ बाप इस दुनिया से चला गया खिदमत करते करते उसने अपने बाप को रुखसत किया अब उसके बाप के फौत होने के बाद अब वो छोटा छोटा जो था माली हालात बड़े ख़राब थे एक दिन क्या हुआ कि ख्वाब में ना एक बुज़ुर्ग की जियारत हुई बुज़ुर्ग ने बोला कि बेटे फलां दरख्त के नीचे ना छः दिनार पड़े हुए हैं जहाँ उनको उठा ले तो वो बच्चा जो था वो उसको दौलत की तो लालच थी नहीं वो कहने लगे बुज़ुर्गों क्या उन पैसों में बरकत है वो बुज़ुर्ग कहने लगा नहीं बरकत नहीं है लेकिन उठा लो तेरे काम आएगा कहने लगा नहीं अगर उनमें बरकत नहीं है तो मैंने नहीं उठा लिया कुछ दिन बाद फिर दोबारा खाब में बुज़ुर्ग आए फिर वही बात कि बेटा अब फ्लॉन्द रख के नीचे ना तीन दिन आर पड़े मैं जा उठा लो उसने फिर वही सवाल किया कि बरकत है वो बुज़ुर्ग फरमाने लगे नहीं बरकत नहीं है वो नहीं उठाने लगा अब तीसरी बार फिर बुज़ुर्ग आए और कहने लगे कि बेटा फलाद रक्त के नीचे दो दिनार पड़े हुए हैं जो वो उठा ले। तो वो बच्चा जो था वो कहने लगा क्या उनमें बरकत है तो वो बुज़ुर्ग फरमाने लगे हाँ उनमें बरकत है वो बच्चा सुबह उठा उसने वो दो दिनार निकाले जैसे उन्होंने बताया बिल्कुल उसी जगह पर दो दिनार ज़मीन में दबे हुए थे उसने दो दिनार निकाले बाजार से गुजर रहा था तो किसी ने आवाज़ लगाई कि दो दिनार में दो मछलियाँ दो दिनार में दो मछलियाँ अगर कोई ख़रीदना चाहे तो, तो उस बंदे के जहन में ख़याल आया कि मेरे बच्चों ने इतना अरसा हो गया गोश्त नहीं खाया चलो आज उनके लिए मछली ले चलते हैं तो वो बच्चा जो था उसने वो दो दिनारों में दो मछलियाँ ख़रीदी घर ले गया तो घर ले जाकर जब उनका पेट चाप किया ना उन मछलियों का तो ये मौलाना रूम ने आप लिखते हैं कि उन मछलियों के पेट से दो कीमती हीरे निकले दो मछलियों के पेट से उसने वो दो हीरे पकड़े वो सुनार के पास गया और जाकर कहने लगा कि जी ये दो हीरे मेरे पास हैं क्या आप इनको ख़रीदेंगे तो वो भला दौर था डंडी नहीं मारते थे किसी को लूटते नहीं थे जैसे आज हम करते हैं कोई अगर कोई भोला भाला बंदा हमारे पास कोई अच्छी चीज़ लेके आ जाए तो हम उसको थोड़े से पैसे दे के ना टरखा देते हैं कोई नई चीज़ तो हमारे हाथे चढ़ गई है ना कोई नायाब चीज़ आ तो वो ये वक़्त नहीं था वो जो सुनार था वो कहने लगा बेटा ये जो हीरे तूने तो पकड़े हुए हैं ना ये इतना नायाब हीरे हैं इतना नायाब हीरे हैं कि इस पूरी मार्केट का सबसे बड़ा सुनार मैं हूँ और मैं भी तुझे इसकी कीमत नहीं दे सकता लिहाजा तो बादशाह वक़्त से रबता कर और वो इनकी जो है ना वो वो ख्वाहिश भी रखता है तो तू ऐसा कर तू ना बादशाह के पास जा वो तुझे इसकी कीमत देगा तो वो बच्चा जो था उसने एक हीरा पकड़ा और बादशाह के दरबार में गया और जाकर कहने लगा कि बादशाह सलामत ये एक हीरा मेरे पास है मैंने बेचना है तो वो बादशाह ने जब उस हीरे को देखा उसको इतना पसंद आया उसको भी पहचान थी ये हीरा कितना अनमोल है तो उनने बादशाह ने अपने दरबारी को हुक्म दिया अपने वज़ीर को हुक्म दिया कि तीस खच्चर उसके ऊपर जितना सोना जवाहरात लादे जा सकते हैं वो लाद के इस बच्चे को दो और एक हीरे की वो कीमत है वो बच्चा जो था उसने तीस खच्चर पकड़े घर लेके गया फिर उसने सोचा कि इतना मालो दौलत मेरे पास आ गया पीछे से पैगाम आ गया बादशाह का कि हाँ कोई और भी तेरे पास इस तरह का हीरा है अगर है तो क्या वो बेचेगा तो वो बच्चा जो था वो कहने लगा पहले कीमत थी आपकी मर्जी की उस वक्त मुझे नहीं पता था कि ये हीरा कितना अनमोल है लेकिन अब कीमत होगी मेरी मर्ज़ी की तो बादशाह कहने लगा जी ठीक है आपने जो कीमत लगानी है लगाएं अनमोल हीरा है तेरे पास अनमोल मोती है तेरे पास तो वो कहने लगा पहले थे तीस हजर अब मैं लूँगा डबल अब मैं लूँगा साठ खच्चर तो बादशाह ने कहा ठीक है भाई इसको साठ खच्चर लाद के दो और इसे हीरा ले लो अब उस बच्चे ने दो हीरे नब्बे खच्चरों के बदले में फरोख्त की है और मौलाना रूम रहमत आप लिखते गए कि उस वक़्त जब पैसे सोने के हुआ करते थे कागज़ नहीं जो हमारे पास है सोने के पैसे हुआ करते थे उस वक़्त में बादशाह वक़्त के बाद उस पूरी रियाया में सबसे अमीर तरीन जो बंदा था वो कौन था जिसने बाप की खिदमत की थी किसने बाप की खिदमत की थी और बाप की दुआएं ली थी और बाप ने उसको बोला था कि बेटा जा तुझे सत्ते ही खैर है। तेरा ये जहान भी अच्छा हो तेरा वो जहान भी अच्छा हो